पुराने टायरों को फेंकने वालों, जरा देख लो, दुनिया में जितनी गाड़ियां हैं उनसे 4 गुना ज्यादा पुराने टायर हैं जो या तो कुबाड़ के पहाड़ बने होते हैं या उन्हें पिघलाकर उनसे रिबर और तारें हासिल की जाती हैं, मगर जलाने से इंतहाई खतरनाक गैसें भी रिलीज होती हैं जो सांस के साथ अंदर जाती हैं। ऑस्ट्रेलिया में एक कंपनी ने उन पुराने टायर्स को इस्तेमाल करने का ऐसा तरीका निकाला कि मुफ्त में सैकड़ों किलोमीटर हाईवे बनाई जा सकती है। पुरानी सड़क ठीक करने या तामीर के लिए उसे खाड़ा तो जाता है, उस मुलबे को वो बजरी पत्थर के तौर पर इस्तेमाल करते हैं और पुराने टायर्स को खुसूसी बनाई फरंस में जलाकर तारकोल की शक्ल में ले आते हैं। यूं रिसाइकल मटेरियल इस्तेमाल करके सिर्फ लेबर रेट पर उन्होंने सड़क बना डाली जो रवायती सड़कों जितनी ही मजबूत और पाईदार है। क्या ये तरीका इस्तेमाल करके हमारे यहाँ सड़कें बनाई जा सकती हैं?